जी अस्सलाम वालेकुम। आप समझ रहे होंगे ये कौन है, ये मैं ही हूँ जी। तो मैं जहाँ पे आया हूँ वो भी आपको दिखा देता हूँ जी। ये है जी खामोश वाटरफॉल जिधर हम पहुँचे हैं। तो ये जो मैंने सारा कुछ पहना हुआ था, मास्क लगाया हुआ था, ये इस वाटरफॉल की निशानी है जी। ये खामोश वाटरफॉल जो है ना, ये दिखने में जितनी खामोश है ना उतनी खामोश है नहीं। ज़रा आप इसको देखें और इसकी आवाज़ सुने। बहुत ही खौफ आता है बंदे को ये वाटरफॉल देख के और इसका आवाज़ सुनकर। तो आप जब भी खामोश वाटरफॉल आए, बड़े जिगरे बड़े दिल के साथ आए, ठीक है ना।